इस वाले स्पीकर में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम मैकेनिक को ये रहती है कि ये खुलता कैसे है। और आज 100 में से कम 80 मैकेनिक है ना इसको खोल नहीं पाते हैं। आइए देखो साधारण तरीका दिखाते हैं ये किस तरीके से खुलता है। ये रहा स्पीकर, चलो भाई ओपन करो। सबसे पहले इसको यहाँ से करेंगे, फिर यहाँ पे स्क्रू लग रहे हैं इसके अंदर, ये ओपन करेंगे और इजीली हम इसको बाहर करेंगे। इसको यहाँ से ऐसे करके खोलना है, इसको हल्का हल्का, ये देखो मूव हो गया। और यहाँ देखो घुमाओ इसको, रोटा भी होना तो होगा, अलग से बनाओगे। ये हो गया, ये हो गया और घुमा, और आराम से और घुमाओ। ये देखो यहाँ हल्का सा यहाँ बढ़ाया, ये बाहर आ गया। और थोड़ा और उल्टा कर दी और बस ये इजीली ये आ गया बाहर। तो इसको कैसे करके खोलते हैं हमने ये दिखा दिया। 100 में से 80 लोगों को ये पता ही नहीं था कि कैसे करके खोलते हैं। तो हम तो ये सब बहुत कम लेके आए हुए हैं, बहुत सारे लोग इनको बना चुके हैं। अब इसमें क्या प्रॉब्लम है, इसका ये सबवूफर है ना काम नहीं कर रहा है, इसको रिपेयर करना है। देखो रिपेयर करके चलाते हैं, चेक कराएंगे। लगाना इसकी पावर लगाओ। गाना प्ले हो रखा है, सिर्फ यूनियन में आवाज़ आ रही है, इधर भी आवाज़ आ रही है। इसको प्रेस करने पे भी काम कर रहा है। इसको रिपेयर करके दिखाते हैं आपको।